अस्सलामुअलैकुम वसीम भाई, प्लीज पिक अप द फोन। अस्सलामुअलैकुम वसीम भाई, प्लीज पिक अप द फोन। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड, मुझे वसीम नाम का रिंगटोन बनाने का कमेंट आया था, तो मैं आ चुकी हूँ वसीम नाम के रिंगटोन के साथ, जो आपको मिलेगा वीडियो के आगे। और फ्रेंड, अगर आपको भी अपने नाम की रिंगटोन चाहिए, उसमें आपकी कोई भी फेवरेट ट्यून चाहिए या सॉन्ग चाहिए या नाच चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि जल्द ही आपके नाम की रिंगटोन अपलोड की जाए। और फ्रेंड, रिंगटोन डाउनलोड करने की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, अपने फोन पर सेट भी कर सकते हैं। तब तक के लिए नेम रिंगटोन एंजॉय कीजिए, फिर मिलेंगे नए रिंगटोन के साथ।